देखो भाइयों, भाभी से खाना मांगे, अभी भाभी खाना नहीं लेकर आई। का वाला पहुंची तू का देखा था नहीं ना। और अबे तोरे ज्यादा भूख लग गए। अब तक कहाँ कमात रहे है, तब तक खाए ला ना खाया। अब बुलबुलाता है। जब कहा चला खा ला तो इनके भूखिए न लाग रहे। ओकर बाद माँ बहन के किंची देर हो गया तब इनके ज्यादा भूख लग गए बाटे। हेला खा तो खाना ले जाए थी। देखे ना का जे खाइयो ना खाना अब न दियो। जाते खाए ले। तो हेलो भैया, नमस्ते, प्रणाम। वीडियो कैसे लगी आप सबको कमेंट करके बताना। ये देवर भाभी का मजाक मस्ती था। तो हमारी भाभी हैं, कुछ बोलेंगी, और इनकी बहन आई है, देख लीजिए। बोला वही भी ना खाना ना खाते का। हाँ। अरे जब से देखे तब से खाना खाएला तब आज दियर होई। खाना खाएला खाई था चला जाए दौरा दौरा। अरे बहन दरिया या है, कहो भैया। सही लेकिन दरिया देखा नहीं नहीं नीचे वाला माल गड़बड़ रहा। ना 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 वो सबसे देखा चतुराई लगावत है, ये बचावा चाहते हैं। आदमी लंगे वाला ना पूछत। आदमी जो 4 कदम दूरी रहे तुहे दौड़ के पकड़ा था कि नहीं एकदम दरिया तू ले आई फरी। एकदम ब्यूटीफुल देखा। हमारा कैसा क्या माल ले आ बढ़िया करारा माल। ये एकदम करारा करारा। दाल बनाई खटाई दे अपने भैया चाट के पानी पी लेंगे। या देखा।